एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हैं चैप्टर 2 का 2.3। देखेंगे कि जब एसिड किसके साथ मिलता है, मेटल के साथ मिलता है, तो हाइड्रोजन गैस रिलीज करता है, साथ ही साथ क्या बनाता है, सॉल्ट बनाता है। तो हमारे पास क्या है, कॉनिकल फ्लास्क, ठीक है, डिटर्जेंट, सल्फ्यूरिक एसिड और एक ट्यूब है। तो पहले हम क्या करते हैं, कॉनिकल फ्लास्क के अंदर थोड़ा सा सल्फ्यूरिक एसिड ऐड कर लेते हैं। अब हमारे पास ये क्या है, जिंक मेटल इसके अंदर ऐड कर रहे हैं, क्या निकले बेटा, हाइड्रोजन गैस। अब हम इसको एक बीकर में कलेक्ट करेंगे। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा डिटर्जेंट ऐड कर लेते हैं। ये एक्टिविटी हमें ये कहती है, जब हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी और डिटर्जेंट में जाएगी तो इस बबल्स में हाइड्रोजन क्या फिल हो जाएगी। अब आपको पता होगा कि जब हाइड्रोजन गैस होती है वो फ्लेमेबल होती है, ठीक है। अब इसमें हम क्या स्पार्क करेंगे, तो देखिए एक बार फिर से करते हैं। कौन लगा हुआ, मुझे पता है। इसको पूरा कर देना, जल्दी करिए। समझ आ गया आपको, लड़के समझ आ गया बेटा।